इस मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मैं आज आपको बताऊंगा कि आप एंड्रॉयड वन में नाइट्रोजन ओएस जो कि 4G रोम है वो कैसे डाल सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहें। तो आपको बस कुछ नहीं करना है, आपको इसकी फ़ोन में रिकवरी CWM या फिर TWRP होनी चाहिए, प्लस आपको रोम डाउनलोड होनी चाहिए, जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक। और चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आपको पावर बटन प्लस वॉल्यूम अप बटन दबाना है एक साथ। तो आप फास्ट बूट मोड में चले जाएंगे। ये देखिए, जाना है रिकवरी में, तो रिकवरी चले गए हम। दिस विल टेक अ लिटिल बिट ऑफ टाइम एंड पहले आपको वाइप करना है अपने डाटा सिस्टम को। तो इंटरनल और SD कार्ड को छोड़ के आपको सब कुछ वाइप करना है। कैचे डाटा सिस्टम और डालविक और आर्ट, तो डिलीट कीजिए। बैक, इंस्टॉल, आपको मैंने पहले से रोम डाउनलोड कर रखी है, सो मेरे को दोबारा डाउनलोड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। रोम आपकी रोम आपकी रही। तो आप देख सकते हैं नाइट्रोजन ओएस, और एक साथ में एक जिप में GF से करूँगा, GF से वो करने पड़ेंगे। तो बस आपको सिंपली स्वाइप करना है। ये थोड़ा टाइम लेगा स्वाइप होने में, तो बाकी के इसको हम पॉज करते हैं। बाकी इसे पहले कंप्लीट होने दीजिए, उसके बाद स्टार्ट करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि प्रोसेस डन हो गई है हमारी, और हम अपने सिस्टम को रिबूट करेंगे। ये भी बहुत टाइम लेगा, एटलीस्ट 5 मिनट तक टाइम लेगा। तो आप डिवाइस को अपने छेड़छाड़ मत कीजिएगा, वरना कुछ हो सकता है। तो आप देख सकते हैं इसके रिबूट एनिमेशन हो गया। तो हम वीडियो को पॉज करते हैं और पहले इस प्रोसेस को होने देते हैं। ठीक है, ये स्टार्ट हो गई प्रोसेस। एंड्रॉयड इज स्टार्टिंग और ऑप्टिमाइजिंग ऐप हो रहे हैं। तो इसमें 85 तक ऐप है। तो थोड़ी देर बाद मतलब पॉज करते वीडियो को, फिर आप थोड़ी देर मतलब ये प्रोसेस डन हो जाएगा तब आगे स्टार्ट करेंगे। और हमारा एंड्रॉयड स्टार्ट हो गया। तो फॉर्मेलिटीज़ पूरी कर लेते हैं। मैं आपको दिखा दूं, बाकी फॉर्मेलिटीज़ हम बाद में पूरी करेंगे। इस रूम में आपको नेविगेशन बार्स नहीं आएंगी, तो आप यहाँ जाकर ऑप्शंस में जाकर नेविगेशन बजाकर इसे इनेबल